हेलो फ्रेंड्स, दूसरी वीडियो में आप सबका स्वागत है। अभी उठा हूँ मैं थोड़ी देर पहले ही। आज देखते हैं क्या प्रोग्रेस है। मुझे लग रहा है कि हाँ, वैसा ही सब कुछ, उतना कुछ प्रोग्रेस नहीं है। इट्स लुकिंग द सेम, बट लेट्स सी कल तक अंडे आए या मम्मी जान आई इनकी, तो फ्यूचर किड्स की मम्मी आई तो आई, वरना हम ऐसे ही व्लॉग बनाएंगे, देखेंगे कुछ इम्प्रूवमेंट है, कहीं उसने अबैंडन तो नहीं कर दिया इस जगह को किसी रीज़न से। लेट्स सी हाउ इट विल बी। सो दिस इज ऑल फॉर नाउ। सी यू गाइस इन द नेक्स्ट वीडियो।